Today we are teach the orphan girl. Okay. She was yet young and fair, but she seemed marked for much boys in this unpitying world. Poor, friendless wonders. अब इसके हिंदी में पढ़ते हैं। वह अभी जवान और सुंदर थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि इस निर्दयी दुनिया में बहुत दुख सहने पड़ेगा। बेचारी मित्रहीन पथिक है। Her hair was black as a raven's wings. Her cheeks, their tulips, her did wear. Her voice was soft as when night winds sing. Her brow as a moon wind fair. Her sire had joined the wake of war. The battle shocked the shout and scare. He know and gained a glorious grave. Such is the guerdon of the brave. उसके बाल कौवे के पंख की तरह काले थे। उसके गाल पर टुलिप का रंग था। उसकी आवाज़ रात की आवाज़ के गाने जैसी नरम थी। उसका माथा चांद की किरण की तरह सुंदर था। उसके पिता युद्ध के बाद युद्ध में शामिल हो गए। युद्ध के आघात, चिल्लाहट और घाव को उसने जाना और एक गौरवशाली कब्र प्राप्त की। ऐसे हैं बहादुरों का पुरस्कार मिला। Her unguided mother, as suffering heart could not endure a widow part, she sunk beneath her soul's and deserts and left her infant parentless. उसकी व्यवस्थित माँ का पीड़ित हृदय विधवा का भाग ना सह सकी। वह अपनी आत्म पीड़ा में डूब गई और अपने शिशु को अनाथ छोड़ गई। She had no friend on this cold black earth that gave her shelter and home and a health. Through life's dreary desert alone she must wend, for alas the watched have never a friend. इस ठंडी सुनसान धरती पर उसका कोई मित्र नहीं है जो उसे आश्रय और घर और चूल्हा दे सके। जीवन में के निराश रेगिस्तानों से अकेला ही चलना होगा। अफसोस अभागों का कभी कोई मित्र नहीं होता है। And should she stray from virtue's way, the world will scorn and its scorns can slay her shame at innings to wring the breast with a weight of sorrow and guilty approach did. But who it did coldly cruel to wounds the bones whose blood must gush unbound. और अगर वह सदाचार के मार्ग से भटक जाए तो दुनिया उसका उपहास करेगी और उपहास उसे मार सकता है। ये शर्म की बात है कि दुख और अपराध के बोझ से दबी छाती को मरोड़ दिया जाए, लेकिन ये घाव देने के लिए बहुत क्रूर है। वह वृक्ष स्थल जिसका रक्त अवध रूप से बहना चाहिए। No tear is so bright as the tear that follow for earning woman's unpitied
whose and blessed be forever his unrolled name, who shelters an orphan from sorrow and shame. कोई भी आंसू उससे ज़्यादा उज्जवल नहीं होते। गलती करने वाली महिला की असहनीय पीड़ा के लिए उसको और उसको सम्मानित नाम सदा धन्य रहे। कौन अनाथ को दुख और लज्जा से बचाता है। मैं इस कहानी के बारे में आपको पूरा हिंदी में बता देती, समझा देती हूँ। ओके। वह अभी जवान और सुंदर थी, लेकिन ऐसे लग रहा था कि इस निर्दयी दुनिया में उसे बहुत दुख सहना पड़ेगा। बेचारी मित्रहीन पतिका थी। उसके बाल कौवे के पंख की तरह काले थे। उसके गाल पर टुलिपी का रंग था। उसकी आवाज़ रात की हवाओं के गाने जैसी नरम थी। उसका माथा चांद की किरणें की तरह सुंदर था। उसका पिता युद्ध के बाद युद्ध में शामिल हो गया था। युद्ध के आघात, चिल्लाहट और घाव उसने जाने और एक गौरवशाली कवर प्राप्त की। ऐसा है बहादुर का पुरस्कार। उसकी विधवा माँ इस विधवा का पीड़ित हृदय नहीं सह सकी तथा वह उसे छोड़ गई। वह भी उसे छोड़ गई अनाथ अवस्था में, अनाथ करके। ऐसी ठंडी सुनसान धरती पर उसका कोई मित्र नहीं है जो उसे आश्रय, घर और चूल्हा दे सके। जीवन के निराशा और रेगिस्तान में उसे अकेले ही चलना होगा। अफसोस, अभागों का कभी कोई मित्र नहीं होता है, और अगर वह सदाचार के मार्ग से भटक जाए तो दुनिया उसका उपहास करेगी और उसका उपहास उसे मार सकता है। हाय, ये शर्म की बात है कि दुख और अपराध के बोझ में दबी छाती को मरोड़ दिया जाए, लेकिन वह ये घाव देने के लिए बहुत क्रूर है। वह वृक्षस्थल जिसका रक्त अवध रूप से बहना चाहिए। कोई भी आंसू से ज़्यादा उज्ज्वल नहीं होता। गलती करने वाली महिला की असहनीय पीड़ा के लिए और उसका सम्मानित नाम सदा धन्य रहे। कौन अनाथ को दुख और लज्जा से बचाता है। द ऑर्फन गर्ल।